जेडेक्सपी सिर्फ 5 दवाओं का मिश्रण है जो सर्दी खांसी बुखार के काम लाया जाता है। इसमें क्लोरफेनिरामिन मिलेट एक एंटीएलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, आंख से पानी आना, छींक से राहत देता है। पैरासेटामोल, यह मस्तिष्क में कुछ केमिकल मैसेंजर के स्त्रावन को ब्लॉक करता है जो दर्द और बुखार का कारण बनते हैं। फेनाइलेफ्रिन एक डिकंजेस्टेंट है जो बंद नाक व नाक में कंजेशन से राहत देकर छोटी रक्त वाहिकाओं को संकुचित करता है। सोडियम साइट्रेट एक म्यूकोलिटिक है जो म्यूकस बलगम को पतला और ढीला करता है, जिससे खांसने में आसानी होती है। मेंथोल एक ऑर्गेनिक यौगिक है जो ठंडकनुमा संवेदना उत्पन्न करता है और गले की हल्की जलन से राहत देता है।